ये जी हमारे पास एक गाड़ी आई हुई है होंडा सिविक फॉर फुल एक्सटीरियर रेस्टोरेशन, और इसके अंदर इसका फ्रंट बम्पर डैमेज हुआ है। ये आप देखेंगे इस पॉइंट से, और ये वाला फेंडर भी यहाँ से बेंट हुआ है, इसमें यहाँ एक डेंट है, और नीचे वाला बम्पर यहाँ नीचे से भी इसका डैमेज है। और उसके अलावा जो इसका फ्रंट ग्रिल है ये टूटी भी हुई है, और ये बम्पर से यहाँ से इस वाली जगह से लैदा भी हुई है, और इसके बोनेट की सेटिंग आउट है। और ये देखें इधर से ऐसे है, और ये इधर से इस तरह, और बोनेट की सेटिंग यहाँ से भी आउट है, इस वाली जगह से खुला हुआ है, और ये यहाँ से भी ऐसे ऊंची है बोनेट। और इसके अलावा गाड़ी की एक्सटीरियर में जो इसके चीज़ें डैमेज हुई हैं, ये लेफ़्ट साइड से भी बम्पर भी डैमेज है, ये वाला फेंडर भी थोड़ा सा डैमेज हुआ है, और जो इसका ये पिलर है ये ऊपर से इस जगह से इसमें एक डेंट है। और इसके अलावा जो ड्राइविंग डोर है ये नीचे से इसमें इधर भी और इधर भी स्क्रैचेस हैं दो, और उसके अलावा जो पिछला ये डोर है ये ज़्यादा डैमेज हुआ है, और इधर भी ऊपर एक हल्का सा पिलर के ऊपर एक डिप सा है। और उसके अलावा जो ये पिछला फेंडर है जहाँ से आके बम्पर साथ अटैच होता है, इस वाली जगह पे छोटे छोटे डिप्स हैं, ये वाली जगह यहाँ से फेंडर की डैमेज हुई है। और पिछली जो ट्रंक लिड है इसकी भी एडजस्टमेंट आउट है, थोड़ी इधर से ये भी एडजस्ट होगी। और इसको कंप्लीट इसका बाहर से एक्सटीरियर का पेंट वर्क, फुल फिनिशिंग, और ये परफेक्ट हो के गाड़ी हमारे पास से जानी है। जो लेफ़्ट साइड है इसके अंदर यहाँ एक डोर के नीचे एक छोटी सी लकीर है, और बाकी मेन मैंने आपको गाड़ी के दिखा दिए। ये जी गाड़ी का इंटीरियर, और इंटीरियर के अंदर ये इसकी डिटेलिंग होगी। एक इसका ये वाले जो हैं खोलने वाले लेवर्स, इनको हम रिमूव करेंगे और पेंट करेंगे। अंदर जो सीट्स हैं इनके ऊपर बहुत सारे स्टेन्स हैं गाड़ी में, और इसके अलावा जो अंदर डैशबोर्ड है उसका भी इट इज़ वेरी डस्टी, और ये सारी चीज़ें एसी वेंट्स वगैरह भी बहुत डस्टी हैं गाड़ी के, और नीचे कारपेट और सारी चीज़ें एक दफ़ा हम इसकी रिमूव करेंगे, और इसका पूरा इंटीरियर रिस्टोर होगा। ये पीछे की सीट्स देखें, और ये पैसेंजर सीट, और इधर ऊपर रूफ लाइनिंग पे भी बहुत सारे निशान है। तो ये है जी गाड़ी की कंडीशन। और ओके जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये जी हमारे पास एक आई हुई थी होंडा सिविक फॉर रेस्टोरेशन वर्क। इस गाड़ी का बहुत सारा पेंट का काम हुआ,
इसका ये फेंडर यहाँ से टचिंग हुई, फ्रंट बम्पर न्यू डला, ये पेंट हुआ, इसके बॉनेट पे यहाँ डेंट थे, इसकी टचिंग हुई, और ये भी गाड़ी कंप्लीट है और इट इज़ रेडी टू गो। ये इसका ब्रांड न्यू डला, ये ब्रांड न्यू डला, ये कैमरा नया डला, और इसके अलावा इसकी सारी बॉडी की पेंट फिनिशिंग हुई है, इसकी बहुत फाइन डिटेलिंग हुई है, और ये वाली गाड़ी अभी कंप्लीट हो गई है। और आपको इसका बाहर से ये जी गाड़ी का वॉक अराउंड है, और ये जी गाड़ी का इंजन, इसका इंजन का ट्यूनअप हुआ है, बहुत सारे इंजन के काम हुए हैं, ब्रेक ऑयल रिप्लेस हुआ है, बेल्ट्स रिप्लेस हुई हैं, ट्रांसमिशन ऑयल रिप्लेस हुआ है, और इसके राइट साइड का, लेफ़्ट साइड का सॉरी, एक्सल रिप्लेस हुआ है गाड़ी का। और ये है जी गाड़ी बाहर से, आफ्टर ऑल वर्क डन। और अभी आपको इसको इंटीरियर से दिखाते हैं। ये जी गाड़ी का इंटीरियर, और सीट्स इसकी बहुत ख़राब थी, सीट्स इसकी बिल्कुल जस्ट लाइक ब्रांड न्यू रिस्टोर हो गई हैं। ये सारा हमने डैशबोर्ड पैनल खोला था, ये सारी चीज़ें एक एक चीज़ रिस्टोर होके प्रॉपर गाड़ी में असेंबल हो गई है। रूफ बिल्कुल क्लीन हो गई है, और बैक सीट्स भी इसकी बहुत ख़राब थी, बैक सीट्स भी इसकी रिस्टोर हो गई हैं, क्लीन हो गई हैं। और जो नीचे से कारपेट, ये पीछे से पेंट हुए हैं इसके, इसकी बहुत ही बारीकी से इसकी क्लीनिंग हुई है हर चीज़ की। ट्रंक, इसका मीटर रिस्टोर हुआ, परफेक्ट हो गया है, स्टीरियो, सारी चीज़ें। थैंक यू फॉर वॉचिंग जी, अल्लाह हाफिज़।